वाकई ये पहाड़ जितना दिखने में खूबसूरत है उतना उतना खतरनाक भी है भाई। अगर कोई जंगली जानवर निकल के आ जाएगा तो मेरा जान से भी खतरा हो रहा है इधर में। तो मैं सिंगल जा रहा हूँ पहाड़ की ओर तरफ और अंदर जाऊँगा भाई। देखते हैं कितना घना जंगल है इसमें। मेरा आगे और पीछे कोई नहीं, देखिए पीछे भी और आगे भी देखिए कोई नहीं मेरे साथ में, मैं सिंगल हूँ। बहुत खतरनाक दिख रहा है भाई, सुबह सुबह का टाइम है। भाई मेरे चैनल को कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता भाई, आप लोग कर दीजिए। छोटे क्रिएटर को सपोर्ट नहीं करते आप लोग, कीजिए भाई, बहुत मेहनत कर रहे हैं।